हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अगर ग्रीनारो J11 मतलब 11 का माइक परचेस करते हो फ्लिपकार्ट से या मीशो से, तो मतलब आपका क्या क्या फायदा हो सकता है। ठीक है, तो मैं आपको बताने वाला हूं, वीडियो को मिस मत करना। ठीक है, तो अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो मेरे मोबाइल के इंटरनल माइक से शूट हो रहा है। ठीक है, आप बैकग्राउंड में सुन सकते हो, हवा का आवाज़ आ रहा है, चिड़ियों का आवाज़ आ रहा है और मतलब बहुत सारी आवाज़ आपको सुनाई दे रहे होंगे। लेकिन मैं जैसे ही ग्रीनारो J11 मतलब 11 का भी माइक अपने मोबाइल से कनेक्ट करके वीडियो शूट करूंगा, तब आप आवाज़ सुन सकते हो, बैकग्राउंड का सारा नॉइस एकदम क्लीन हो जाएगा। तो ये जो माइक देख रहे हो इसका नाम ग्रीनारो J11 मतलब ग्रीनारो J11 है। ठीक है, इसका नाम सर्च करोगे फ्लिपकार्ट या मीशो या अमेजोन पे कहीं भी, तो ये आपको पहले नंबर पे आकर दिखेगा। ठीक है, तो मैं आपको इसी माइक का आज फुल रिव्यू देने वाला हूँ कि आपको इस माइक को परचेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलिए मैं आपको बताने वाला हूँ शुरू से आखिर तक। तो वीडियो को मिस मत करना, तब इसका प्रोसेस आप सही से समझ पाओगे। तो चलिए मैं आपको ग्रीनारो J11 मतलब 11 का माइक मोबाइल से कनेक्ट करके आपको सुनाता हूँ। आप देखेंगे कि मतलब बैकग्राउंड का सारा नॉइस एकदम क्लीन हो जाएगा। तो आप जो मेरी अभी आवाज़ सुन पा रहे हो, ये मेरे ग्रीनारो J11 मतलब ग्रीनारो J11 के माइक से शूट हो रहा है। अभी जो आवाज़ सुन पा रहे हो, देखो मतलब बैकग्राउंड में नॉइस काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो चुका है। ठीक है, अगर आपको बैकग्राउंड में नॉइस अभी भी बहुत ज़्यादा सुनाई दे रहा है, तो इसमें 3 बटन दिया हुआ है। ठीक है, 3 नॉइस कैंसिलेशन दिया हुआ। तो पहला जो अभी ये फर्स्ट मोड पे मतलब शूट हो रहा है। ठीक है, तो अभी देख रहे हो काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो चुका है। लेकिन मैं जैसे अभी इस पर सेकेंड बार प्रेस करूँगा, अब मेरी आवाज़ आप सुन सकते हो, बैकग्राउंड में नॉइस और ज़्यादा भी क्लीन हो चुका है। ठीक है, आप लेकिन मैं जैसे इसको 3 मोड पे करूँगा, ठीक है, लेकिन मैंने जैसे ही इस माइक को 3 मोड पे किया, आप मतलब सुन सकते हो कि मतलब बैकग्राउंड में नॉइस और ज़्यादा भी क्लीन हो चुका होगा। ठीक है, लेकिन मतलब ये माइक आपके लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूबल है। ठीक है, मैं आपको बताने वाला हूँ, सच में ये बहुत ज़्यादा अच्छा माइक है। आप एक बार यूज करके देखो, आप भी बोलोगे भाई आपने क्या बता दिया, थैंक यू बोलोगे कमेंट में। तो मतलब ये माइक आपको इंस्टाग्राम रील बनाने के लिए भी मदद कर सकता है, यूट्यूब पे वीडियो बनाने के लिए भी मदद कर सकता है, फेसबुक पर भी काम करने के लिए काफ़ी ज़्यादा वैल्यूबल है। ठीक है, तो लेकिन बहुत सारे यूट्यूबर आपको बोलेंगे बोया भी भाई M1 लो, वो भी काफ़ी अच्छा माइक है, लेकिन आपको मतलब ये वायरलेस माइक मिल जाता है, उसमें लंबा तार होता है, उसको लगा नहीं पाओगे। लेकिन ये वायरलेस होता है, मोबाइल से सीधा कनेक्ट करके कहीं भी आप बोल सकते हो। मतलब ये काफ़ी, इसका रेंज भी काफ़ी दूर मतलब जाता है। ठीक है, ये जैसे प्रैंक वीडियो बनाते हो या कुछ भी बनाते हो, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब यूजफुल है आपके लिए। अगर आपको ये माइक अच्छा लगा हो तो एक बार परचेस करके देखना, आप भी बोलोगे भाई आपने क्या माइक बता दिया। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तब तक के लिए किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, लव यू, टेक केयर।